सबसे पहले आप ये वीडियो देखिए। क्या आपको कुछ दिखा? दरअसल ये एक पेरेग्रिन फाल्कन का हमला है, जिसे रॉकेट पक्षी भी कहा जाता है, क्योंकि यह दुनिया का सबसे तेज उड़ने वाला पक्षी है, जिसकी स्पीड 386 किलोमीटर प्रति घंटा है। पेरेग्रिन फाल्कन्स अपने शिकार पर इतनी तेजी से हमला करता है कि आपको स्लो मोशन वीडियो को भी स्लो करके देखना होगा। यह इतना खूंखार पक्षी होता है कि यह अपने से बड़े आकार के जानवरों का भी शिकार करने से डरता नहीं है। उड़ते समय पेरेग्रिन फाल्कन फाइटर जेट की तरह दिखते हैं और अमेरिका के B-2 बॉम्बर एयरक्राफ्ट का डिजाइन इसी पक्षी से प्रेरित है। ऐसे ही विज्ञान रहस्यों को समझने के लिए हमारे साथ जुड़े रहे।